सलामुअलैकुम दोस्तों, मिस्टर सहाबत यूट्यूब चैनल च दोस्तों अज अस आए टीवी ठीक करना वे। टीवी ने फॉल्ट किया वे। मैं पावर देना तो चेक करने आया की फॉल्ट है। मैं पावर दे दी है तो फॉल्ट शो होता वे। साढ़े को जो फॉल्ट वास्ते आया वे आवाज़ नहीं दे रहा है। एक दूसरा फॉल्ट सा नज़र आया वे, डिस्प्ले ठीक नहीं आ रहा है। डिस्प्ले अप डाउन तो लैफ्ट राइट हो रहा वे। डिस्प्ले च भी फॉल्ट आ रहा वे। साढ़े फास्ट टीवी दो फॉल्ट आए ने। वैसे सानू फॉल्ट वास्ते आया वे कि आवाज़ नहीं दे रहा है। दूसरा जो फॉल्ट है हूँ कोई फॉल्ट आया वे। टीवी खोलने तो पता लगे था, मैंने खोलिया को नहीं है। मैं कोई म्यूजिक लाना वा तो चेक करने आवाज़ आ रही है कि नहीं आ रही है। आवाज़ सानू नहीं आई है, आवाज़ बिल्कुल नहीं आ रही है। आवाज़ का भी मसला है वे। हम टीवी ने खोलने तो चेक करने कितने फॉल्ट है। ये साड़ी कोई सप्लाई ख़राब आ रही है कि कोई और फॉल्ट है। तो दूसरा फॉल्ट भी चेक करने दूसरा फॉल्ट किहड़ी चीज़ ख़राब है जोड़ा साड़ा दूसरा फॉल्ट आ रहा है। मैं कवर ला लिया तो मैंने केबल वगैरह लाना वा। साड़ा मेन फिल्टर कैपेसिटर विचों निकलिया होया वे। फिल्टर कैपेसिटर मैं तुहानूं विखाना वा। फिल्टर कैपेसिटर विच निकलिया होया वे। मैं केबल ला लवां फिर फिल्टर कैपेसिटर की वैल्यू भी चेक करवाने। मैं केबल ला लिया ने। मैं ज़रा फिल्टर कैपेसिटर वैल्यू चेक करवाना वा। नहीं दोस्तों, वैल्यू केड़ी है 450 वाट 150 UF की वैल्यू होवे। मेन फिल्टर कैपेसिटर है इत्थे लगे होंदा है। मैं ज़रा फिट कर लवां फिर चेक करने मसला निकलिया कि नहीं निकलिया। मैं फिट कर लवां। मैं कैपेसिटर ला दिता है, पावर देना वा तो चेक करना वा कि साड़ा मसला निकलिया कि नहीं निकलिया है। कि साड़ा अप डाउन लैफ्ट राइट जी तस्वीर कर रही सी वह इदी फॉल्ट से किधर। दोस्तों साड़ा फॉल्ट एक सोल्व हो गया, एक मसला साड़ा निकल गया वे। जी साड़ी तस्वीर अप डाउन लैफ्ट राइट कर रही सी बस फिल्टर कैपेसिटर की वजह तो कर रही सी। फिल्टर कैपेसिटर बोर्ड चो निकलिया होया सी जी वजह सानूं सप्लाई ठीक नहीं लभ रही है। अगे सप्लाई ठीक नहीं जा रही है। हुण असीं अगली सप्लाई चेक करने कि साढ़े साउंड का किहड़ा फॉल्ट है। मीटर मैं 200 की रेंज ते रखे है। मैं ज़रा सप्लाई भी दे लवां ते नाले सिग्नल भी इन कर लवां एवी दा। असीं नाल साउंड भी चला के चेक करने नाल सप्लाई भी चेक करने किहड़ी सप्लाई साड़ी खराब है। मैं सिग्नल भी दे दिते है, ऑडियो वीडियो सिग्नल दे दिता। नाले मैं टीवी ने भी ऑन कर दिता होया वे। टीवी भी ऑन पिया। सप्लाई चेक करने कि सप्लाई साड़ी खराब है जोड़ा फॉल्ट आ रहा है। 110 वोल्ट सप्लाई साड़ी बिल्कुल ठीक है। वर्टिकल IC की सप्लाई चेक करने भी ठीक है। सिस्टम की सप्लाई भी ठीक है। सोने सप्लाई भी आ रही है। सोने सप्लाई अगे चेक करने कि साढ़े सोने मसला आ रहा है। अगे चेक करिए साड़ी कि सप्लाई खराब है आ रही है ठीक है। यानी साढ़े IC की सप्लाई जा रही है। 8 वोल्ट सप्लाई दे रहे अगे साढ़े IC नूं सप्लाई अगे जा रही है। इस तो अगे अस चेक करने दोस्तों साड़ा IC लगे है साउंड IC। इत्थों साड़ा सिग्नल इन आंदा है। इत्थों असां ऑडियो इन देनी होंदी साड़ा फिर साउंड कम करदा IC ते अगे सानूं आवाज़ दिंदा है। चेक करने असीं हुण सिग्नल ट्रेस करना वे कि असीं किन चेक करिए कि साड़ा IC खराब है कि ठीक है। असीं सिग्नल देने ते चेक करने साड़ा IC खराब है कि सही है। IC साड़ा लगे अगर असीं नूं ऑडियो सिग्नल देने अगर आवाज़ आ जाती है फिर साड़ा IC ठीक है। कोई और फॉल्ट अगर आवाज़ इत्थे नहीं आती है सिग्नल इन करना तो फिर साड़ा IC खराब है। लाने आवाज़ आ गई है यानी साड़ा जिहड़ा IC है बिल्कुल ठीक है। IC का फॉल्ट नहीं है, कोई और फॉल्ट आया वे सानूं आवाज़ आई है। साड़ा IC बिल्कुल ठीक काम कर रहा है, कोई और फॉल्ट आ रहा है। फिर दोबारा अगे चेक करने कितने फॉल्ट है। आवाज़ आ गई है अगे चेक करने साड़ा किहड़ा कनैक्शन साड़ा डिसकनैक्ट होया जिहड़ा फॉल्ट आ रहा है। असीं अगे रिवर्स जाने बैक इत्थे चेक आवाज़ बिल्कुल आ रही है। आवाज़ आ रही है यानी साढ़े IC दे अगे काम बिल्कुल ठीक है। असीं पिछे चेक करने कि कित्थे फॉल्ट है जिहड़ा सानूं आवाज़ नहीं आ रही है। तो दोस्तों इत्थे भी आवाज़ आ रही है। आवाज़ आ गई है। इत्थे देखो साढ़ा अगे कनैक्शन बिल्कुल ठीक है। इत्थे देखो साढ़ा कनैक्शन बिल्कुल ठीक काम कर रहा है।
ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਸਾਡਾ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਖਰਾਬ ਹੋਇਆ, ਸਾਡਾ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਇੱਕ ਖਰਾਬ ਹੋਇਆ। ਇੱਥੇ ਅਸਾਂ ਹੁਣ ਇੱਕ ਜੰਪਰ ਕਰਨਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਥੱਲੇ ਸਾਨੂੰ ਸਿਗਨਲ ਮਿਲਿਆ, ਉੱਥੇ ਸਾਨੂੰ ਸਿਗਨਲ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਹੈ। ਜੰਪਰ ਕਰ ਲਈਏ। ਮੈਂ ਜੰਪਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਸਾਡਾ ਜੰਪਰ ਬਿਲਕੁਲ ਹੋ ਗਿਆ। ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਦੂਸਰੀ ਸਾਈਡ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਰੈਜ਼ਿਸਟੈਂਸ ਲੱਗੀ ਸੀ ਉਹ ਖ਼ਰਾਬ ਹੋ ਗਈ ਸੀ, ਜਿਹੜਾ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਫਾਲਟ ਆ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਮੈਂ ਪਾਵਰ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਚੈੱਕ ਕਰਨੇ ਆ ਕਿ ਸਾਡਾ ਮਸਲਾ ਨਿਕਲਿਆ ਕਿ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਿਆ ਹੈ। ਦੋਸਤੋ ਹੁਣ ਚੈੱਕ ਕਰਨੇ ਆ ਸਾਡੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਕਿ ਨਹੀਂ। ਟੀ ਵੀ ਸਾਡਾ ਆਨ ਹੋ ਗਿਆ ਦੋਸਤੋ, ਸਾਡੀ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਗਈ ਹੈ। मसला निकल गया। अच्छा दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दियो, चैनल सबसक्राइब कर लो। मिलने नेक्स्ट वीडियो जो कोई नया फाड़ लैके। खुदा हाफिज़।